पता नहीं यार, आजकल जब भी बियर मैच में उठ कर मिलता है मुझे मुन्ना भाई की शक्ति मिल जाती है यार। मुन्ना 10 के भाई का जो एबिलिटी है मुझे मिल जाता है, लगता है। गेम प्ले देखो यार। अगर गेम प्ले अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना भाई लोग।